वैसे अनबॉक्सिंग पोर्ट्रॉनिक्स का पिक्सल स्पीकर है। ये पोर्ट्रॉनिक्स ने अभी नया लॉन्च करा है। पूरा एनिमेटेड स्पीकर है। इसके अंदर 32 लाइट मोड्स मिल जाएंगे और इसके साइड में स्पेसिफिकेशंस लिखे हैं। 5.0 का है ब्लूटूथ, 32 एलईडी मोड्स और 2 स्पीकर होंगे तो पेयर कर सकते हैं साथ में। SD कार्ड का स्लॉट है, USB पेन ड्राइव और 2400 mAh बैटरी है, लिथियम बैटरी है और 8 वाट का स्पीकर मिलेगा आपको, 8 वाट का। और इसके पीछे ऐसा बना हुआ है एनिमेशन से। चलो इसको खोल के देख लेते हैं। ये खोला, अपना निकल गया स्पीकर। और एक केबल था और इसके अंदर अपन को ये डब्बा पूरा खाली है, जो निकला इसके अंदर से। ये निकलती है एक यूज़र मैनुअल, जिससे हम पेयर अभी हम बता रहे हैं ना। और ये है माइक्रो USB वाली चार्जिंग केबल। और ये निकलता है अपना स्पीकर। जो है अच्छी बिल्ड क्वालिटी इसकी बहुत अच्छी है, रबरी फिनिश है थोड़ी। और ये पन्नी निकाले, वाह भाई क्या मस्त है भाई, बहुत मस्त है। आगे एक हार्ड प्लास्टिक दिया गया है और साइड से भी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है। ये स्पीकर है, इसका सब वूफर है ये। और इसके अंदर SD कार्ड स्लॉट मिलता है, USB मतलब, और ये USB का स्लॉट है और ये का चार्ज करने के लिए। और बटन मिलते हैं, इससे पावर ऑन कर सकते हैं और लाइट चेंज कर सकते हैं, प्लस माइनस और ये पॉज। तो इसको मैंने प्रेस करके रखा कैसे, लो देखो, ये मैंने प्रेस करके रखा। Power on. Bluetooth mode. You are now connected. तो अभी मैं फ़ोन से कनेक्ट हो गया, मैं अपने टैब से कनेक्ट करके बताता हूँ। तो आप ये देख सकते हैं पोर्ट्रॉनिक्स के पिक्सल आ गया। इसको मैंने दबाया और पेयर करा। You are now connected. ये हो चुका है पेयर। इसकी अभी मैं आगे जाके लाइट की दिखाऊंगा, कितने सारे हैं इसमें एनिमेशन हैं। अभी मैं इसकी साउंड क्वालिटी दिखाता हूँ। तो ये है इसकी साउंड क्वालिटी। मैक्स वॉल्यूम पे है ये अभी। तो आपको कैसी लगी इसकी साउंड क्वालिटी, तो कमेंट सेक्शन में बताइए। और इसके आगे के और मोड्स हैं, ये इस सर्कल वाले बटन को दबाएंगे तो चेंज हो जाते हैं। ये साउंड वाला मोड है, अभी जब गाना चलेंगे तो ऐसे ब्लिंक करेगा। एक और 32 मोड्स मिलते हैं अपन को इसके अंदर।
ये वाटरमेलन वाला आ गया और एक एंड्रॉयड ऐसा आ गया डिजिटली बना हुआ। देखो इसके अंदर है मोड आ सकते हैं। ये फ्लैग आ गया, एक और फ्लैग आ गया और नॉर्मल आ गया जिससे नॉर्मल रहता है। तो आपको कैसा लगा ये इस स्पीकर का? आपको कैसा लगा इस स्पीकर का साउंड क्वालिटी और कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।